رحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا. درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بن کر کے تشریف لائے. حضرات جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ مسلسل دو ہفتوں سے آپ کے سامنے تبلیغی نصاب جو ایک کتاب ہے جسے حضرت زکریہ صاحب نے ترتیب دیا ہے اس کے تعلق سے وہ باتیں آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہیں جو کہ بلا واسطہ قرآن و سنت سے ٹکرانے والی باتیں ہیں. وہ منہج وہ عقیدہ جو پیغمبر اسلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے سامنے پیش کیا تھا اس منہج اور اس عقیدے کے خلاف وہ باتیں ہیں. چنانچہ پچھلے لیکچر میں فضائل نماز کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں اور بالترتیب جیسا کہ میں نے بتلایا تھا کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی فضائل ذکر، فضائل قرآن، فضائل تبلیغ اور جتنے بھی فضائل حج، فضائل صدقات، فضائل تبلیغ وغیرہ ہیں میں چیدہ چیدہ واقعات، چیدہ چیدہ باتیں چن چن کر کے ان کو نکال کے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اور آپ حضرات کی عدالت میں اس بات کو پیش کر رہا ہوں کہ انصاف آپ کریں کہ کیا اس طرح کے عقیدے قرآن اور سنت سے ماخوذ ہیں، کیا اس طرح کے ایمان اور عقائد کسی مسلمان کے ہو سکتے ہیں، کیا اس طرح کے ایمان اور عقیدے رکھ کے بھی آدمی مسلمان ہو سکتا ہے، کیا یہ عقیدے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلائے ہیں یا صحابہ کرام یا تابعین یا تبع تابعین وغیرہ نے ہمیں یہ باتیں بتلائی ہیں؟ ہرگز نہیں. یہ میرا مقصد ہے، ان اريد الا الاصلاح، میرا مقصد صرف اصلاح ہے. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے وہ بھائی ایمان کا جائزہ لیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے سیدھے سادھے طریقے کے اوپر چلیں. کسی کا گھر کا بنایا ہوا ایمان و عقیدہ، گھر کا بنایا ہوا عمل، گھر کا بنایا ہوا طریقہ، گھر کی بنائی ہوئی تبلیغ، گھر کی بنائی ہوئی تعلیم، یہ انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی، نہ ہی اللہ وحدہ لا شریک کے ہاں یہ مقبولیت کا درجہ حاصل کر سکتی. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے مسلمان بھائی ہماری باتوں کو سن کر اور خود ان کتابوں کو پڑھیں
जिन किताबों में ये गंदे अकायद जो बातिल सूफियों और जोगियों और राहिबों यहूदियों नसरानियों के अकायद व अफकार से मिलते जुलते हैं या उनके अकायद व अफकार से लिए गए हैं, खुद इन किताबों में उसको फेंक और उसको देखें, तहकीक के मैदान में उतरें, अंधी तकलीद न करें, भेड़ चाल न चलें, बल्कि ईमानदारी के साथ उन किताबों को पढ़ें। बहरहाल किस्सा मुख्तसर ये कि वक्त की नजाकत के पेश नजर मैं ज्यादा लंबा अपनी गुफ्तगू को नहीं कर सकता, बल्कि मैं नहायत ही इख्तसार के साथ आपके सामने चंद बातें रख रहा हूं। आज इंशाअल्लाह तबारक ताला फजाइल जिक्र के ताल्लुक से कुछ बातें आपके सामने रखी जाएंगी, तो देखें इस फजाइल जिक्र में कि किस तरह से हजरत जी ने किस तरह से ईमान और अकीदे के ताल्लुक से घोटाले किए हैं, और जिक्र की तारीफ में, जिक्र के गुलू में किस किस तरह के खतरनाक और भयानक अकीदे बयान किए गए हैं जो यकीनन कोई मुसलमान वो अकीदा नहीं रख सकता है। मैं धीरे धीरे इंशाअल्लाह तबारक ताला स्टेप बाय स्टेप मैं उन बातों को आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूं। इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह वहदहु ला शरीक ने जिक्र के ताल्लुक से बहुत सारे फरमुदात कुरान करीम में बयान फरमाए हैं। एक अदना सा तालिब इल्म भी जानता है कि जिक्र जो अल्लाह वहदहु ला शरीक ने फरमाया, मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने कुरान करीम को उतारा और फरमाया लकद यस्सरनल कुरान, या दूसरी जगह आपने लकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, हमने कुरान को आसान किया है, हमने कुरान को आसान बनाया है लिज़्ज़िक्र, जिक्र के लिए, जिक्र के लिए। तो है कोई जिक्र हासिल करने वाला, है कोई नसीहत पकड़ने वाला? अब यहां पर जो लफ्ज जिक्र है, इस जिक्र का माना और मफहूम क्या है? जिक्र का माना रटना है, हिफ्ज करना है, या जिक्र का माना अल्लाह के नाजिल करदा अहकामात और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात के ऊपर अमल करना है? क्या है जिक्र का मफहूम? हर एक मुसलमान इस बात को जानता है। अगर उसे पूछा भाई कुरान क्यों उतारा गया, तो वो क्या ये कहेगा कि रट्टी लगाने के लिए उतारा गया, कि रट्टो इसको, बस रटो इसलिए कुरान उतारा गया है? ना, बल्कि हर मुसलमान ये कहेगा भाई कुरान इसलिए उतारा गया है कि उसके अंदर अल्लाह वहदहु ला शरीक के अहकामात हैं, अल्लाह वहदहु ला शरीक ने जो मसाइल बयान किए हैं, अल्लाह वहदहु ला शरीक ने जो हुक्म दिए हैं, अल्लाह वहदहु ला शरीक ने जिन चीजों से मना फरमाया है, उन तमाम चीजों को के ऊपर अमल किया जाए, उन्हें बरूए कार लाया जाए, उनको अमली जामा पहनाया जाए। हर मुसलमान आपको अच्छी तरह से जानता है। लेकिन और इसमें कोई शक नहीं कि जिक्र की बड़ी भारी फजीलतें, और मैं वो फजीलत कुरान और सुन्नत की जो सही सही आयात और अहादीस हैं, मैं कहां तक उनको बयान करूं, क्योंकि उसके लिए एक और वक्त चाहिए। मुख्तसर आप यूं समझ लें कि अल्लाह वहदहु ला शरीक ने जहां कहीं भी अपने जिक्र के बारे में फरमाया है, उसका मतलब यह है कि एक मुसलमान उठते बैठते चलते फिरते सोते जागते, यहां तक कि अपने दुनियावी मामलात में, दीनी मामलात में, माशरती मामलात में, इक्तसादी मामलात में, गरज जिंदगी के गोशे गोशे में, हर जगह उसका यह तसव्वुर हो, उसका यह ख्याल हो कि अल्लाह वहदहु ला शरीक उसको देख रहा है, अल्लाह वहदहु ला शरीक की याद से वो कभी गाफिल ना हो। तिजारत कर रहा है, वहां भी देखे कि अगर नाप तौल में कमी हो रही है, तराजुओं के अंदर डंडियों में कमी हो रही है, कमी बेशी हो रही है, या कुछ भी, वहां भी अल्लाह वहदहु ला शरीक का हुक्म उसके सामने हो। किसी बंदों के हुकूक हैं, बीवी बच्चों के हुकूक हैं, अल्लाह के हुकूक हैं, किसके लिए? लिज़्ज़िक्र, समझने के लिए। तो है कोई समझने वाला कुरान को? अल्लाहु अकबर। कुरान को समझो, उसके ऊपर अमल करो, जैसा वो हुक्म दे उस तरह से चलो। यह है अल्लाह वहदहु ला शरीक की मंशा, और यह अल्लाह वहदहु ला शरीक की का फरमान, न कि अल्लाह ताला ने कुरान को यह उसने उतारा कि नहीं मियां तुम समझ नहीं सकते, कुरान को समझ नहीं सकते, सिर्फ हिफ्ज करो, रटो उसको, इसलिए कुरान नहीं उतारा गया है, समझ रहे हैं? लेकिन आइए जरा हम तबलीगी निसाब के लिखने वाले हजरत जी जो हैं, जिनको हजरत जी के नाम से याद किया जाता है, हजरत जकरिया साहब जो इंतकाल कर गए, उन्होंने एक अजीबो गरीब, एक निराली ताबीर जिक्र की निकाली है, एक निराला बयान, एक निराला मफहूम आवाम के सामने रखा है जिक्र का। आइए मैं वो आपके सामने रखूं कि उन्होंने जिक्र के माना क्या लिए।
उन्होंने बयान किया कि अब मुझे ताज्जुब है कि ये मुहद्दिस अपने आप को कहलाते हैं और ये दारुल उलूम देवबंद के शेखुल हदीस थे, जिनकी तरफ बड़ लगाई जाती है कि अगर हदीस समझना है तो उनके क्लास में, उनकी दरगाह में जाके जानू तह करो। ये कह रहे हैं कि जिक्र का माना विर्द करना है। विर्द समझते हैं, विर्द की जमा औराद, यानी उसको रटना। जिक्र का माना विर्द करना, दोहराना उसी को, अल्लाह अल्लाहु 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 हक्हु हक्हु हक्हु, यही जिक्र का माना है। कुरान को बस जिक्र करो, बस जिक्र करो, लेके तस्वीर चलते रहो। ये जिक्र का मफहूम बतलाया है जनाब जकरिया साहब ने अपनी किताब तबलीगी निसाब के अंदर। चुनांचे आपने देखा होगा कि हमारे बहुत सारे, बुरा ना माने, हमारे बहुत सारे ज्यादातर तबलीगी भाई जो हैं उनके हाथों में तस्वीर पकड़ा दी जाती है। उनके हाथों में आप तस्वीर जरूर देखेंगे और मैं उसी फजाइल जिक्र ही में मैं बताऊंगा इंशाल्लाह ताला ये तस्वीर की रस्म कहां से चली आ रही है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। मालेदार तस्वीर, जैसे हमारे यहां जोगी साधु संत जो होते हैं और बुद्धिस्ट में जो भक्ष होते हैं और भक्ति भक्त करने भक्त जो होते हैं वो लटकाए हुए माले देव मालाए चला चलते हैं ना, ऐसे ही बेचारे ये हाथों में तस्वीर ले ले करके जिधर देखो उधर चलते फिरते रहते हैं। जिसे दानेदार वालों को माला जो है उसको तस्वीर कहते हैं। इसी माले को जपना, उसी को हिलाना, उसी के ऊपर कुछ पढ़ते रहना, समझ रहे हैं, उसी को जिक्र से ताबीर किया, उसी को, उसी जिक्र को, उसी उसी अमल को उन्होंने जिक्र से ताबीर किया है जकरिया साहब ने। और आपने देखा भी होगा कि आपसे गुफ्तगू भी हो रही है जनाबे अली, बातें भी कर रहे हैं और तस्वीर के दाने नीचे खिसक भी रहे हैं, खिसकाते भी रहते हैं, आपसे बातें भी होती हैं। आप मुझसे मुलाकात हुई, मुझसे एक जगह यहीं पे मौका के एक जगह है, मेरा प्रोग्राम था, मैं गया हुआ था, एक आदमी मिल गया तो दर्स था, तो नमाज पढ़ के ऐशा की मैं जा रहा था तो वो उधर दूसरी तरफ जा रहा है। मैंने कहा चलिए हमारे इस्लामिक सेंटर में, वहां दर्स होने वाला है, एक मौली साहब आए हैं, कुछ जिक्र करेंगे, वो नसीहत की बातें करेंगे कुछ। उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, हमें बहुत जरूरी काम है। मैंने कहा जनाब अली काम क्या है, दिन अब ऐशा के बाद तो सब दुकानें बंद भी हो जाती, चलिए। अब मैंने भी देखा कि उनके हाथ में तस्वीर और तस्वीर हिल भी रही है और मुझसे बातें भी उनकी हो रही है। मैंने कहा या तो बात करो या तो तस्वीर के दाने ही हिलाओ भाई, ये क्यों हिले। तो उनने कहा मेरा दिल पढ़ रहा है, मेरा दिल पढ़ रहा है, जुबान कहीं और चल रही है और दिल किसी और में, इसी का नाम ताब, इसी का नाम विर्द है, इसी का नाम विर्द है, इसी का नाम जिक्र है, समझ रहे हैं। तस्वीरें हिलती रहती हैं, आपसे गुफ्तगु भी होती रहती है। और बात सूफियों ने तो यहां तक कहा कि यह तस्वीर जो है ना, यह शैतान का कोड़ा है, यह तस्वीर देख के शैतान भाग जाता है। अल्लाह अकबर, तस्वीर देख के शैतान भाग जाता है। इसीलिए बेचारे ये तबलीगी जमात वाले बेचारे जो भोले भाले लोग हैं, जिनको कुरान और सुन्नत ये कह करके इनके सामने नहीं बताए जाते हैं कि तुम कुरान और हदीस नहीं समझ सकते, बस रटो रट्टी करो, हजरत जो तुम्हारे बुजुर्ग ने, तुम्हारे शेख ने, तुम्हारे मुर्शिद ने जो तुम्हें तालीम दे दी है बस उसी के ऊपर अमल करो। चुनांचे आपने ये भी देखा होगा कि ये तस्वीरों की मामलात में मैंने हजमे भी देखे और उमरे भी करने जाते हैं तो उसमें हमने देखा है कि अब तो पाकिस्तान में हमारे दोस्त भी थे, पाकिस्तान में पाकिस्तानी औरतें भी काफी तस्वीरें लेके चलती। मेरा एक दोस्त था मदीना यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, जमील नाम का, अल्लाह जहां कहीं भी हो, लाहौर के थे वो, फारिग हुए हमारे साथ। मैंने उनसे कहा भी, मैंने कहा यार ये तस्वीरें बहुत चलने लगी औरतों में, तो उन्होंने कहा आजकल बेनजीर तस्वीर लेके चल रही है, जब बेनजीर का जमाना था इसलिए ये औरतें भी अब तस्वीरें पाकिस्तान में लेके चलती हैं, यानी बाकायदे अब औरतें भी तस्वीरें जो है ले ले करके चलती हैं। और हमने अक्सर अक्सर औरतों को ये देखा। और अब तो जरा ये मालाई जो तस्वीर है ना, ये तो और तरक्की कर गई है। जापान ने देखा कि माशाल्लाह बड़ी तादाद तस्वीरों की बढ़ रही है, हिंदुओं में भी बढ़ रहे हैं और इधर तबलीगी जमात वाले भी कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहे हैं। तो उसने बाकायदे एक मशीन छोटी सी निकाली, वो कोई बैटरी वाली मशीन नहीं है बल्कि वो बटन वाली मशीन है, आपने वो भी देखा होगा, किट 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 लेके मस्जिद में, कभी जेब में, कभी वहां। अगर 10 आदमी मैं समझता हूँ एक मस्जिद में बैठ गया तो ऐसा लगेगा कोई कोई हथौड़ा ठोंक रहा है। इस तरह की तस्वीर, वो क्या होती है, उसमें नंबर चलते हैं, नंबर कितने हजार आपने तस्वीर पढ़ी, कितने हजार आप पढ़ पढ़ करके खुश हों। अल्लाह ताला ने बेहिसाब नेमतें अदा फरमाई हैं,
अल्लाह ने उसका कोई हिसाब नहीं रखा है, लेकिन ये अल्लाह के मखसूस बंदे हैं, ये अल्लाह के मखसूस बंदे हैं जो अल्लाह का जिक्र